हेलो दोस्तों, मेरा नाम है लक्ष्य, आप लोग देख रहे हैं टॉयज रिपोर्टर। फ्रेंड्स, आज मैं आपके लिए लेकर गया ऑटो मॉडल स्टंट रेसिंग कार। फ्रेंड्स, ये स्टंट कार तो है नहीं, ये है रेसिंग कार और इस कार का नाम है ऑटो मॉडल। हाँ फ्रेंड्स, तो आज हम लोग इसकी अनबॉक्सिंग करने वाले हैं और देखने वाले कि ये स्टंट कार कितनी तेजी में चल पाती है। तो सबसे पहले मैं आपको बॉक्स दे देता हूँ। यहाँ पर जो पन्नी है उसके अंदर हमको जो एक राइडर दिख रहा है बैठा हुआ, और ये कार है वो काफी मस्त दिख रही है। और यहाँ पर है उसका कंट्रोलर, यहाँ पर उसके फंक्शंस, यहाँ पर है फंक्शंस, लाइट 1.8 स्केल की है, यहाँ पर लिखा है रिमोट कंट्रोल मॉडल कार, यहाँ पर रेसिंग है, पीछे की साइड है इसका फोटो की कैसी है कार, और नीचे यहाँ पर उसकी इंफॉर्मेशन है कि ये कैसे उनको सेल डाले वो सब। और कुछ ज्यादा बॉक्स में है तो फटाफट से खोलते हैं इस कार को और निकालते हैं हमारी ऑटो मॉडल कार को। फ्रेंड्स, निकालते हैं बाहर। सबसे पहले निकल गई इसकी बैटरी और चार्जर, और क्या है, और ये इस तरीके से बॉक्स है। निकालते हैं हमारे बाहर कार को, ये बॉक्स के खाली इसको नीचे। और फ्रेंड्स, काफी मस्त दिख रही है कार, यहाँ पर स्टिकर्स इसके निकाल लेते हैं डायरेक्टली। और फ्रेंड्स, ये इसके स्क्रू इतने बड़े बड़े, ये इसका दूसरा स्क्रू। और फ्रेंड्स, ये देखो हमारी कार काफी मस्त दिख रही है कार है। अच्छा फ्रेंड्स, ये राइडर का फेस भी हिल सकता है, देखो फ्रेंड्स। यहाँ पर लिखा है रेसिंग पावर, यहाँ पर पावर सुपर कार, और यहाँ पर भी लिखा है रेसिंग टू रेसिंग, यहाँ पर लिखा है स्पोर्ट। फ्रेंड्स, ये काफी मस्त कार है। ओह देखो फ्रेंड्स, इसको हमें शो के लिए रखना हो तो भी अच्छा है, उसको रख सकते हैं, और ये इसको निकाल के हम इसको चला भी सकते हैं। काफी मस्त कार है ये। इसके टायर है वो जो है ऑफ रोड, जब लगा अल्ट्रासोनिक। निकालते हैं हमारे रिमोट को, यहाँ पर है एक स्क्रू जो कि छोटू सा निकल जा। अरे ये क्या है, फिर निकल जा अभी। फ्रेंड्स, ये निकल दिया हमने बॉक्स के बाहर। ये इसका कार का रिमोट, इसको रख दो साइड में। और फ्रेंड्स, ये इसका छोटू सा रिमोट, यहाँ पर है एक एंटीना, यहाँ पर से सेल डालते हैं। यहाँ पर मुझे रेड कलर का बटन है, ये किसका पता नहीं। और ये बैटरी, हम लोग इसको बाहर निकाल लेते हैं। ये 3 बैटरीज वाली है बैटरी, 700 mAh है, 3.6 वॉट की है। ये इसका चार्जर, ये 3.6 वोल्ट साइड में। तो फ्रेंड्स, डालते हैं इसके अंदर हम बैटरी।
फ्रेंड्स ये वीडियो आपको कैसी लगी लाइक शेयर और सब्सक्राइब करना भूलना मत, और सब्सक्राइब के बाद में बेल आइकन है उसको क्लिक करना भूलना मत, ताकि मेरे हर वीडियो के अपडेट आपको जल्दी से मिल जाए। तब तक के लिए टाटा बाय बाय सी यू, और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।